अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हो आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरी आफियत से होंगे, यहाँ रहें, शाद आबाद रहें जी। ये देखें जी, कितना ज़बरदस्त फ्रेश जूस हमने घर पे तैयार किया, बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्ट तो लाजवाब है ही है माशाल्लाह से। ये चुकंदर का जूस है, बहुत ही मज़े का और कम टाइम में बनता है। देखिए माशाल्लाह से कलर देखें इसका। चले जी, देखिएगा, फुल वीडियो को वॉच करिएगा। देखिए इसमें हमने क्या क्या ऐड किया और ये कैसे बनता है। एक दो इसमें ज़रा थोड़ा सा टेक्निक है, लेकिन ये लाजवाब बनेगा। वीडियो को फुल वॉच करना है। थैंक यू। बिस्मिल्लाह। ये देखें जी माशाल्लाह से हमने इनको सबको ब्रिक ब्रिक चॉप कर लेना। चुकंदर ले लिए थे क्योंकि हमने 2 गिलास के हिसाब से बनाना। आपको पता है चुकंदर और गाजर के बहुत फ़ायदे हैं। मैदे की जिगरे गर्मी और जिगर के जो भी फैट होगा सब ख़त्म हो जाएगा। और जिनकी खून की कमी होती है, नज़र की कमी होती है, ये माशाल्लाह से ऐसी ज़बरदस्त ड्रिंक बनने वाली है ना कि आज के बाद आपने ये डिब्बे वाले जूस सब ख़त्म कर देने हैं। और महंगी महंगी मेडिसिन खाने की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कैल्शियम की और घुटनों में दर्द होती है जिनके, मोटापा, यानी कि मैं इस पे वीडियो बनाऊँ ना तो आपको इसके फ़ायदे बताऊँ तो माशाल्लाह से इंशाल्लाह पूरी वीडियो इसमें चला जाएगी, तो फिर भी इसके फ़ायदे नहीं हम गिन पाएंगे। ये इतनी अच्छी चीज़ और इतनी अच्छी जो ड्रिंक बनती है, इसका हम बनाएंगे जूस। आप जूस भी निकाल सकते हो, आप ग्राइंडर में भी डाल के बना सकते हैं इसको। जो अगर आपके पास जूस वाली मशीन है तो आप जूस बना लें, अगर नहीं है तो आप ग्राइंडर में जो नॉर्मल जूस में बनाते हैं ना शेक, वही इस्तेमाल कर लें, उसी से बना लें। अच्छी तरह से पहले हमने चुकंदर को धो लिया था, उसका छिलका उतार लिया। अब क्या करेंगे, इस तरह बारीक बारीक इसको चॉप कर लेंगे। क्योंकि हमने अभी मशीन भी तो है लेकिन नहीं, हमने जूस में बनाना, क्योंकि जूसर मशीन हर किसी के पास होती है, तो इसलिए हम वही आपको तरीका बताएंगे कैसे बनेंगे। सिर्फ यह है कि ज़रा बारीक रखना है, क्योंकि मशीन जो जूसर की ब्लेड होते हैं वो थोड़े से नाजुक होते हैं, तो आपको उसके लिए इसका ये छिलका बारीक सा करना पड़ेगा। गाजर को भी आपने इस तरह काटना क्यूब्स में। ये देखिए कुछ काट ली और कुछ रह गई। अब ये करेंगे बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। इसके साथ अगर आपने चीनी ऐड करनी है तो कर सकते हो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। अभी तो ऑरेंज का सीज़न नहीं है, आगे आने वाला माशाल्लाह से, अल्लाह ज़िंदगी दे सबकी। तो आस्ता आस्ता सर्दी की तरफ आ रहे हैं हम लोग माशाल्लाह से। तो जैसे ही ऑरेंज आ जाए तो एक से 2 ऑरेंज डाल लें। चीनी ऐड करेंगे, थोड़ा सा काला नमक, ये हाजमे के लिए बहुत ज़बरदस्त है। चीनी भी हम इतनी डालेंगे सिर्फ टेस्ट के लिए, ज़्यादा नहीं डालेंगे, ये खुद ही खट्टा मीठा सा हो जाता है। और बर्फ़ के क्यूब्स ले लेंगे। ठंडा भी नॉर्मल रखना, ज़्यादा ठंडा नहीं रखना। तो आज से आपने बच्चों और बड़ों सबको यही जूस पिलाना है। एक तो फ़ायदे हैं इसके बहुत सारे, दूसरा ये है कि सस्ता बहुत है। तो इंशाल्लाह एक दफ़ा बना के पिलाएँगे तो वो आपके बच्चे में बार बार यही फरमाइश करेंगे। चले जी, आ जाते हैं अभी अपनी ग्राइंडर की तरफ। अभी इनको और कर लेते हैं ज़रा थोड़ा सा बारीक बारीक। ये देखें जी हमने चॉप कर ली। इधर अपना ग्राइंडर का जग ले लिया, डाल देंगे। देखिए कैसे हमारे हाथ भी रेड रेड हो जाते हैं। पानी ऐड करेंगे। अब इसको ग्राइंड करेंगे 1 से 2 मिनट अच्छी तरह से। चीनी और काला नमक ऐड करेंगे। लेमन है तो 1 लेमन ऐड कर दें। ये देखिए माशाल्लाह से कैसा रेड रेड हो चुका है। इसको इधर डालेंगे माशाल्लाह से। ठीक है, फ्रेश फ्रेश, आहा सुभान अल्लाह से। अभी थोड़ा सा हम ठंडा करेंगे। ये माशाल्लाह से है ना, कितना मज़े का और ज़बरदस्त हमने अपना फ्रेश बिना केमिकल के माशाल्लाह से ओरिजिनल। और कितना टाइम लगा हमें, 10 से 15 मिनट नहीं लगे हमारे ना, और फ्रेश जूस बना के हमने चुकंदर का और गाजर का। अभी तो खैर गाजरें थोड़ी सी ऐसी आ रही हैं, अभी इंशाल्लाह 15-20 दिन के बाद, जैसे सर्दी का सीज़न तो खैर शुरू हो गया आस्ता आस्ता कुछ इलाकों में, और जिनमें है वो भी आस्ता आस्ता से हो जाएगा। फिर गाजरें इतनी ज़बरदस्ती आती है ना
कि आपने बस यही जूस बना के मेहमानों को भी सर्व करना और बच्चों को भी लास्ट में देना। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, देखें माशाल्लाह से।